बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 2-3 दिन से जो है हमारे मौसम सियालकोट में मौसम जो है वो बारिश बूंदाबांदी वाला शुरू है, तो हमने जल्दी से पकौड़ों का जो है प्रोग्राम बनाया। उसके लिए आलू काटे, प्याज काटा और साथ ही जो है ना पालक भी काटी और इनको जो है धो धा के तो एक जो है बर्तन में रख लिया है। और हम जो है सारे मटीरियल आपके सामने मैं डाल रही हूँ। इसमें आलू डाल रही हूँ, प्याज डाल रही हूँ और प्याज के साथ सब्ज़ मिर्चें जो है ना वो पकौड़ों के साथ जो है वो लाजिम जो है रखें। और उसमें कट लगाएँ, कट लगा के 3-4 सब्ज़ मिर्चें वो भी जो है शामिल कर ली हैं मैंने। और साथ ही जो है पालक भी इसमें ऐड करने लगी हूँ। पालक जो है वो भी शामिल करके तो साथ जो है फिर इनको मिक्स अप कर लेना है। और नमक मिर्च जो होती है वो हस्बे ज़ायक़ा आपने इस्तेमाल करनी है। मैंने नमक, मिर्च, हल्दी, साबुत जो खुश्क धनिया होता है वो यूज़ कर रही हूँ। साथ साबुत ज़ीरा इस्तेमाल करती हूँ, वो इसमें ऐड किया है। और साथ बेसन डाल के तो सारी चीज़ें मिक्स करके साथ ही सब्ज़ मिर्चों में 2-2 एक कट लगा के एक सब्ज़ मिर्च के दरमियान से धो के अच्छी तरह वॉश करके 3-4 सब्ज़ मिर्चें वो भी ऐड कर रही हूँ। और अच्छी तरह पानी फ़िल्टर वाला इसमें जो है ना हाफ़ कप डाल के थोड़ा-थोड़ा पानी जो है ग्लास की मदद से डाल के तो मिक्स अप करके तो फिर इसको मैं जो है ना स्टे दूँगी। और तकरीबन जब ये अच्छी तरह मिक्स अप हो गया तो इसको मैं जो है ना 5 से 10 मिनट का स्टे दे दूँगी। इससे जो है ना बेसन जो है ना आटे की तरह जैसे आटा ठहर जाता है, बेसन भी ठहर जाता है। और साथ ही पुदीने धनिए की चटनी सब्ज़ मिर्चें डाल के अलहदा से बना के बोल में रख ली हैं। तो कटलस भी साथ छोटा बेटा कहता है कटलस लाज़िम होने चाहिए, तो कटलस भी जो है वो भी काट के तो उनमें भी तेज़ ऐसे ही मसाला जार डाल के तो वो भी रेडी कर लिए और फिर फ्राई कर लिए हैं। तो इस बारिश वाले मौसम में, थोड़ी बूंदाबांदी वाले मौसम में पकोड़े, कटलस का और पुदीने धनिए वाली चटनी का बहुत ही मज़ा आता है। जल्दी से आप भी ये रेसिपी बनाएँ और जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें।